जय हिंद फ्रेंड्स केवल गोटे सप्ताह भितर चाइनार जो मिलिट्री सुपर पावर हेबार स्वप्न थिला ताहा अमेरिका माटी रे मिसेई देइछि। हां फ्रेंड्स गत सप्ताह रे अमेरिका निजर 6th जनरेशन स्टेल्थ विमान F-47 को अनावरण करी सारा दुनिया को आश्चर्यचकित करिथिला। यह एमिति एक विमान हेबो चाइना तो कोन चाइनार बापा मध्य टक्कर देई परिबो नाही। यह छडा अमेरिका गत 3 दिन तळे घोषणा करिछि अमेरिका एक हाइपरसोनिक ड्रोन को विकसित करूछि जाकी 6th जनरेशन स्टेल्थ टेक्नोलॉजी सहित आसीबो। यहार मुकाबिला करिबा पई चाइना को 15-20 वर्ष लागि जिवो किंतु यह मध्य रे अमेरिका आउ एक 6th जनरेशन स्टेल्थ एयर रिफ्यूलिंग टैंकर को विकसित करूथिबा खबर चाइना कदापि हजम करि परिबो नाही। एही विमान रो नाम रखा जाइछि नेक्स्ट जनरेशन फ्यूल टैंकर एयरक्राफ्ट अर्थात आगामी पीढ़ी रो उड़ंता ऑयल टैंकर। इन्फॉर्मेशन जदि पसंद होइथिले वीडियो को लाइक शेयर प्लीज।